हेलो दोस्तों, वेलकम है चैनल टेक स्टार्ट इन्फॉर्मेशन में। आज की वीडियो करेंगे आपके मोबाइल में आवाज़ चली गई यहाँ से, या मोबाइल में कोई ऐप इंस्टॉल कर लिया या कोई सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया है या मोबाइल अपडेट कर जिसके वजह से आप मोबाइल की आवाज़ चली गई। तो आज की वीडियो हम ये करेंगे कैसे अपने मोबाइल की आवाज़ पहले की तरीके वापस ला सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। चैनल भी नया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लिया एंड बेल आइकन दबा लें। जैसे कि आपको जो है डू नॉट डिस्टर्ब देख लेना होगा। जैसे मैंने बताया, डू नॉट डिस्टर्ब देखने के लिए आपको क्या करना होगा, अगर आपके मोबाइल में डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग ऑन है तो इसे ऑफ करना होगा। इसके लिए आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पास आप स्क्रॉल करेंगे। जब आप नीचे इसको स्क्रॉल करेंगे तो यहीं पास आपको मिल जाएगा, देख सकते हैं इसे डू नॉट डिस्टर्ब। अगर ये चीज़ आपके मोबाइल में ऑन है तो इसे आपको ऑफ़ करना होगा, सिंपली ऑफ़ कर लेंगे। अगर आपको डू नॉट डिस्टर्ब यहाँ नहीं मिलता, नीचे स्क्रॉल करते हैं आसपास आपको नहीं दिखता, तो सिंपली आपको क्या करना है, इसके लिए जाना हो सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर सर्च करना होगा डू नॉट डिस्टर्ब। जैसे हम सर्च कर लेते हैं, जैसे आप डू नॉट डिस्टर्ब लिखेंगे तो सिंपली ऊपर आपको दिखाई देगा इस तरीके डू नॉट डिस्टर्ब मिल जाएगा। जब आपको डू नॉट डिस्टर्ब ऊपर स्क्रॉल करने पे ना मिले तो आप सेटिंग में जाके डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग को ढूंढ सकते हैं। इजीली इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जैसे कि लिखा हुआ आप देख सकते हैं डू नॉट डिस्टर्ब, इसको आपको ऑफ कर लेना होगा अगर ऑन है। अगर आपको यहाँ भी नहीं मिलता है डू नॉट डिस्टर्ब तो आप सिंपली क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आएंगे नोटिफिकेशन में। मैं 3 तरीके आसानी से बता दे रहा हूँ कि इससे से अभी आप जाके डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग ढूंढ सकते हैं। आप जैसे नोटिफिकेशन में आप जाएंगे, यहाँ भी आपको डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग मिल जाएगी। लेकिन क्या होता है, हर मोबाइल के हिसाब से अलग अलग सेटिंग होती है, तो आपको कोई सेटिंग नहीं मिलती तो सिंपली जैसे ने बताया, जो भी सेटिंग आपको नहीं मिलती है वो आप सिंपली यहाँ सर्च करेंगे डू नॉट डिस्टर्ब और ईजिली आप जो है डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग आपको मिल जाएगी। डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग आपके मोबाइल में ऑन है तो इसे ऑफ कर लें। अब आते हैं नेक्स्ट सेटिंग पे। बात करें सबसे बेसिक चीज़ की जो हम लोग चेक करना भूल जाते हैं, वॉल्यूम बटन। अक्सर क्या होता है, जब वॉल्यूम आपकी कम होती है तो इससे क्या होता है, जब आपकी कॉल आएगी या फिर जब आप म्यूज़िक सुनेंगे तो आवाज़ कम आएगी। लेकिन क्या होता है, कोई लो आती है तो इससे आवाज़ या रिंगटोन आपकी नहीं बजती और आप सोचते हैं मेरा साउंड में प्रॉब्लम आ गई या फिर मेरा साउंड ख़राब हो गया, लेकिन अक्सर ऐसा नहीं होता। तो इसके लिए क्या कर सकते हैं, चेक करने के लिए सिंपली आप देख सकते हैं साइड में आपको होगा, इसको प्रेस करेंगे, इसको दबाएंगे और जैसे कि आप पर देख सकते हैं क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पर 4 सेटिंग दिखाई देगी। जैसे कि हम पहली सेटिंग की बात करें, रिंगटोन। अगर आपके मोबाइल में रिंगटोन बिल्कुल लो है तो इससे क्या होगा, जो आपके मोबाइल में कॉल वगैरह आएंगी वो बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आएगी। ऊपर आवाज़ आसानी से आपको दिखाई भी देगा, इस तरीके दिखाई देगा। तो अगर आपके मोबाइल में ये बिल्कुल लो है तो इससे क्या होगा, आवाज़ या फिर अगर ये आप हाफ पे सेट है तो इससे क्या आवाज़ थोड़ी कम आएगी। और बिल्कुल अगर लो हो गया तो इससे बिल्कुल भी आवाज़ आपके मोबाइल में नहीं आएगी। तो इसको ज़रूर चेक कर लेना है कि आपके मोबाइल में ये फुल हो। अब आते हैं मीडिया पे, सबसे इम्पोर्टेंट, क्योंकि क्या होता है यूट्यूब वीडियो या कोई हम म्यूज़िक सुन रहे होते हैं और हमारी आवाज़ बिल्कुल भी चली आती है तो हम लोग सोचते हैं कि मेरा साउंड ख़राब हो गया, लेकिन ऐसा नहीं होता। कई बार क्या होता है, लो होने की वजह से भी आपके मोबाइल में साउंड बिल्कुल भी नहीं आता। जैसे कि देख सकते हैं ऊपर कोई आइकन भी आपको नहीं दिखाएगा, लेकिन आपका साउंड बिल्कुल लो पे है और आप कोई चीज़ प्ले करेंगे तो बिल्कुल भी आपकी आवाज़ नहीं आएगी। तो इसको चेक कर लेना है कि हमारा फुल हो। इस पर प्रेस करेंगे आप और सिंपली यहाँ क्लिक करेंगे और देख सकते हैं अगर ये लो है बिल्कुल तो आपको इसको जो है फुल कर लेना होगा। अगर हाफ है तो इससे आवाज़ कम निकलेगी। कई बार क्या होता है, आवाज़ अगर ये लो रहता है तो आवाज़ आपकी कम निकलती है, तो आप सोचते हैं मेरा स्पीकर डैमेज है या फिर कोई धूल गर्द आ गई, इसके वजह से भी आवाज़ कम आती है। लेकिन कई बार क्या होता है, ये लो हाफ हो जाता है, इसके वजह से भी आवाज़ आपकी कम आती है। तो अगर बिल्कुल लो होगा तो बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आएगी। तो इसको क्या करना होगा, साइड में जैसे मैंने बताया प्रेस करके और इसको फुल करके देख लेना होगा आपके मोबाइल में ये फुल हो। और फुल नहीं है तो उसको फुल कर लें, जैसे देख सकते हैं इसको फुल कर लेंगे। तो इससे आपकी जो म्यूज़िक और वीडियो आप प्ले करेंगे यूट्यूब पे या कुछ भी देखेंगे तो आवाज़ आपके मोबाइल में फुल निकलेगी। तो इसको फुल कर लें। अब आते हैं तीसरी सेटिंग पे, इसी वजह से प्रेस करेंगे, आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन। इसका मतलब होता है कि जब आपके पर कोई आप मोबाइल पे कोई SMS करता है तो बिल्कुल भी नोटिफिकेशन नहीं आएगी अगर आपके मोबाइल में बिल्कुल लो है। जैसे मैंने बताया प्रेस करेंगे साइड वाला और देख सकते हैं नोटिफिकेशन अगर आप बिल्कुल लो कर देंगे तो ऊपर कोई आपको आइकन नहीं दिखाई देगा कि आपकी आवाज़ कितनी है। जैसे देख सकते हैं ऊपर कोई आइकन नहीं है कि आपकी आवाज़ कितनी कम है या ज़्यादा, साइलेंट मोड पे कुछ नहीं दिखाई दे रहा।
और आप सोचेंगे ऐसे में चाहता है मेरी आवाज़ नहीं आती। तो इसको जो है चेक कर लें कि आपके मोबाइल में जो है सब चीज़ फुल हो। दे सकते हैं, फुल कर लें। लास्ट में आता है चौथी सेटिंग सिस्टम की, यानी कि जो मोबाइल में आपकी जो सेटिंग जैसे कोई क्लिक करते हैं जो आवाज़ आती है वो अपडेट होती है, वो चीज़ नहीं होती, सेटिंग की आवाज़ नहीं आती। तो आपको इसको भी फुल कर लेना होगा। इसको फुल कर लेंगे, जैसे देख सकते हैं इसको फुल कर लेंगे। तो इस प्रकार आपको चारों सेटिंग अपनी जो है, तो इस प्रकार आपको अपनी चारों सेटिंग फुल कर लेना होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की। जैसे कि आपके मोबाइल में ब्लूटूथ ऑन है तो उसे ऑफ कर लें। कई बार क्या होता है हमारा ब्लूटूथ ऑन रहता है, किसी डिवाइस से कनेक्ट रहता है, इसकी वजह से भी आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आती। तो जरूर चेक कर लें कि आपका ब्लूटूथ ऑफ हो। सिंपली इसके लिए नीचे आएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्लूटूथ अगर इस तरीके से आपके मोबाइल में ऑन है और किसी में कनेक्ट है देख सकते हैं। तो इसको क्या करना होगा, आपको सिंपली ऑफ करना होगा। इसके लिए आपको नीचे स्क्रॉल करना होगा और यहाँ पर जैसे देख सकते हैं ये ऑन है तो इसे ऑफ कर लेंगे। तो इस प्रकार अपने ब्लूटूथ को ऑफ कर सकते हैं। और सबसे नॉर्मल चीज़ जैसे बताया कि आपके फ़ोन में जैक, बहुत से लोग हैंड फ्री का यूज़ करते हैं। इससे क्या होता है जो मेरे मोबाइल में अगर मैं इस पर लगाता हूँ और ऊपर शो नहीं कर रही है, देख सकते हैं लगी है, और जब इसको हटा देते हैं तब भी हमारे में बहुत से लोगों पर शो करती है। मेरे मोबाइल में शो नहीं करती, बहुत से लोगों में ऐसा होता है कि वो लगाते हैं और हटा देते हैं और ऊपर शो नहीं करते कि जैक उनका जो है लगा होता है, उनके मोबाइल में हैंड फ्री लगी हो शो करती थी। इससे क्या होता है जब आप कोई वीडियो प्ले कर रहे होते हैं या आवाज़ नहीं होगी, आप सोचते हैं मेरा स्पीकर ख़राब हो गया, लेकिन ऐसा नहीं होता। अगर हैंड फ्री का यूज़ करते हैं तो आप जो है यहाँ पर जैसे मैंने बताया, जैसे आप टूथब्रश का यूज़ कर सकते हैं। घर में नॉर्मली टूथब्रश होता है और कोई अल्कोहल या फिर जो है या आपके घर में कोई क्लीनर सैनिटाइज़र हो, उसको यूज़ करके आप इसको सफ़ा कर सकते हैं। और याद रखें नुकीली चीज़ का यूज़ ना करें, ज़्यादा अंदर तक जाएगा तो इससे डैमेज हो सकता है। तो जैसे टूथब्रश का यूज़ कर लें या फिर कोई यूज़ करते हैं तो नुकीली चीज़ का यूज़ ना करें। कोई ऐसी जैसे रुई वगैरह होती है उस चीज़ का यूज़ करें। इससे क्या होता है जब इसको आप सफ़ा कर लेंगे जो आपके मोबाइल में जैक फंसा रहता है तो वो क्लियर होता है और आपके मोबाइल में आवाज़ आने लगती है। और अगर आप क्लीन करने के बाद भी ना तो एक बार मोबाइल ऑफ करके ऑन कर लें अगर आप हैंड फ्री का यूज़ करते हैं। क्योंकि हैंड फ्री यूज़ करने वाले कोई खास तरह की दिक्कत आने लगती है आगे चल के कि वो हैंड फ्री लगाते हैं और उनके मोबाइल में गर्दा या कुछ चीज़ जम जाती है। इससे क्या होता है आवाज़ नहीं आती, क्योंकि हैंड फ्री शो करती थी लेकिन आप हटा देते हैं और इससे आवाज़ आपके मोबाइल में नहीं आती। तो ये चीज़ जरूर मैंने बताया कि एक बार चेक कर लें, जैक अपनी सफ़ा कर लें और ऑफ करके ऑन कर लें और आपके मोबाइल की आवाज़ आ जाएगी। अगर कोई जैक का प्रॉब्लम होगी तो अगर आपके मोबाइल में कोई लीड की प्रॉब्लम होगी क्योंकि कई बार शो होती थी इसकी वजह से भी आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आती। सिंपली एक चीज़ होती है मोबाइल क्लीनर। क्या होता है कि अक्सर हमारे मोबाइल में डस्ट गर्दा या जम जाती है जिससे भी हमारे मोबाइल में आवाज़ कम आती या नहीं आती। तो इसके लिए क्या करते हैं जैसे हमारे मोबाइल में साइड में स्पीकर है, अगर आपका यहाँ पर स्पीकर है तो सिंपली आप क्या कर सकते हैं, घर में आपकी नॉर्मली कोई टूथब्रश होता है और हैंड वॉश क्लीनर या कोई क्लीनर आप मोबाइल में हो जिससे आप मोबाइल सफ़ा करते हो या घर का कोई काम कोई भी चीज़ आप सफ़ा करते हो, क्लीनर आपके पास नॉर्मली हो, उसको हल्के से टूथब्रश के आगे लगा के और स्पीकर के अपने यहाँ पास आप साफ़ करेंगे। फ्रंट में तो यहाँ पर आप यहाँ पर साफ़ करेंगे और अगर साइड में जैसे मेरे है तो इसको अब यहाँ पर जैसे ब्रश से हल्का से सफ़ा करेंगे। या फिर आप कोई नुकीली चीज़ भी ले सकते हैं, लेकिन ये याद रखें नुकीली चीज़ आपका यूज़ करना चाहते हैं तो उससे नुकीली चीज़ क्या होगी, जो पतली चीज़ होती है वो अंदर तक चली जाती है स्पीकर, चाहे फ्रंट में हो चाहे बैग में, आपके कहीं भी स्पीकर हो, नुकीली चीज़ होती है जो अंदर तक चली जाती है। तो क्या करना होगा, वो स्पीकर को टच ना हो, इतनी सफाई से आपको जो है ऊपर ही ऊपर जो है उसकी जो गर्दा होती है उसको आपको सफ़ा करना होगा। या फिर आप टूथब्रश कैसे ने बताया उसका यूज़ कर सकते हैं, उससे आपका मोबाइल स्पीकर जो है डैमेज नहीं होगा। फ्रंट में तो फ्रंट में और यहाँ पास है तो यहाँ पास। और बहुत से लोगों पर ऐसे कॉल की आवाज़ नहीं आती उनके मोबाइल में तो यहाँ पास देख सकते हैं, यहाँ पास आपके मोबाइल में दे सकते हैं, यहाँ पास आपके इस तरीके से होगा। और या फिर जो आपके मोबाइल आ रहे हैं यहाँ पर ऊपर साइड में आपको मिलेगा, ऊपर यहाँ पास आपको मिलेगा। या फिर जैसे मेरा स्पीकर यहाँ पास है तो आपको यहाँ पास भी आपके मोबाइल में यहाँ पास आ रहा है। तो सिंपली क्या करना होगा, यहाँ पास आपको स्पीकर दिखेगा नहीं, लेकिन आपको क्या होगा, सिंपली कोई चीज़ आपको जैसे मैंने बताया टूथब्रश का यूज़ कर सकते हैं तो उसको हल्के हाथों से आप यहाँ पास टूथब्रश को क्लीनर कर सिंपली हमने बताया जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर, इसको यहाँ पर आपको सफ़ा करना होगा। देख सकते हैं यहाँ पास आपके जो आपके स्पीकर आ रहे हैं यहाँ ऊपर आपको मिल जाएगा। या फिर जैसे मेरा स्पीकर यहाँ पास है देख सकते हैं, जैसे मैंने बताया टूथब्रश का भी यूज़ कर सकते हैं हल्के हाथों से सफ़ा करने में। नुकीली चीज़ का बिल्कुल यूज़ ना करें, इससे क्या होता है ज़्यादा अगर नुकीली चीज़ का यूज़ करेंगे तो क्या होगा, जो साइड में स्पीकर या फ्रंट में कहीं भी आपका स्पीकर है और नुकीली चीज़ का आप यूज़ करते हैं, अगर स्पीकर में टच हो गया तो आपका स्पीकर डैमेज हो जाएगा और फट जाएगा या फिर आवाज़ नहीं आएगी। तो याद रखें टूथब्रश का यूज़ करें या फिर कोई नुकीली चीज़ का ऐसा यूज़ ना करें। सिंपली अगर यूज़ करते हैं तो ऐसे यूज़ करें कि स्पीकर को टच ना हो। और जैसे मैंने बताया यहाँ पास है तो आपको हल्का हाथों से सफ़ा कर लेना होगा
और यहाँ पर सब खोल लूँ तो इससे भी आवाज़ आपकी क्लियर हो जाती है। कई बार क्या होता है यहाँ धूल करता जम जाती है और आवाज़ बिल्कुल कम हो जाती है या बिल्कुल भी नहीं आती। कॉल आती है तो बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती है। हम लोग सोचते हैं मोबाइल का स्पीकर ख़राब हो गया, लेकिन ऐसा नहीं होता। और हम लोग शॉप पे आते हैं, पैसे लगाते हैं। इसलिए आप सिंपली अपनी देख लें कि आपके स्पीकर में डस्ट तो नहीं जमी है, उसको क्लियर कर लें। सबसे बेसिक चीज़ ये होती है कि कई बार क्या होता है कि आप मोबाइल में अचानक से जब आवाज़ चली आती है, अचानक से जब आपके मोबाइल में आवाज़ चली आती है तो क्या होता है, अक्सर आपके मोबाइल में बग आ जाता है, यानी कि एरर आ जाता है। कोई ऐप इंस्टॉल कर लिया या कोई सेटिंग आपने अपडेट किया या फिर मोबाइल ही अपडेट किया, तो उससे भी आपके मोबाइल की आवाज़ कभी कभी क्या होता है वो बिल्कुल गायब हो जाती है। तो इसके लिए आप सिंपली एक चीज़ कर सकते हैं, मोबाइल रिस्टार्ट, यानी कि आप मोबाइल ऑफ करके ऑन करना होगा। इसके लिए इसे आपको सिंपली बताओ, साइड में आप दाबेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं आ गया रिस्टार्ट। जैसे कि आपके मोबाइल में अगर एक बार में ये दबाने से ऑफ का या रिस्टार्ट का नहीं आ रहा, आप क्या कर सकते हैं सिंपल कि आपके मोबाइल में जो वॉल्यूम अप डाउन का होता है, ये दोनों बटनों को एक साथ दबा सकते हैं। यानी कि आप अपनी मोबाइल के हिसाब से चेक कर लें, यानी कि आपको साथ में पावर बटन और वॉल्यूम अप या डाउन दबा के चेक करना किससे आपके मोबाइल में रिस्टार्ट या ऑफ की सेटिंग आ रही है। तो सिंपली आपको मोबाइल क्या करना, रिस्टार्ट करना होगा। अगर रिस्टार्ट की नहीं आ रही तो ऑफ करके भी ऑन कर सकते हैं। इससे कोई मोबाइल आपका ख़राब नहीं होता, आपके मोबाइल को रेस्ट मिलता है। सिंपली आप क्या कर सकते हैं, मैंने बताया, अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कर सकते हैं या ऑफ करके भी ऑन कर सकते हैं। जैसे मैंने बताया सिंपली आपको क्या करना होगा, सिंपली जैसे ने आपको बताया कि अगर आपको मोबाइल में एक बार दाबने से नहीं मिल रहा तो ऊपर वॉल्यूम अप या डाउन बटन साथ में पावर बटन दबा के आप चेक कर सकते हैं कि आपके मोबाइल में ये सेटिंग खुल जाए। और यहाँ पर आप देखते हैं रिस्टार्ट, उस पर क्लिक करेंगे और सिंपली आप मोबाइल ऑफ होके ऑन होगा, यानी मोबाइल को आपको थोड़ा रेस्ट मिलेगा। और आपके मोबाइल में जो बग होगा या एरर आ गया होगा जिसकी वजह से मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही होगी, तो सिंपली आवाज़ आपकी आ जाएगी। जैसे ही देख सकते हैं वहाँ मोबाइल ऑन हो रहा है। जैसे सिंपल मैंने बताया, एक सेटिंग और आप देख सकते हैं क्या होता है। कई बार हम लोग क्या करते हैं कि मोबाइल अपडेट नहीं करते हैं, और इससे क्या होता है जब मोबाइल अपडेट नहीं करते तो इससे भी आपके मोबाइल में कुछ दिक्कतें आने लगती हैं। तो एक बार जरूर चेक कर लें कि आपका मोबाइल अपडेट तो नहीं मांग रहा है। कई बार अपडेट मोबाइल मांगता है, लोगों को नहीं पता होता कैसे देखना है कि मोबाइल में अपडेट आया कि नहीं आया। अगर आप नया मोबाइल लेते हैं तो कुछ मंथ बाद या कुछ साल बाद तक कंपनी अपडेट सिस्टम देती है। तो वो चीज़ है मोबाइल में आप करते रहें कि आप चेक कर लें एक बार कि आपके मोबाइल में कहीं अपडेट का तो नहीं आया। सिंपली आप उस पर क्लिक करेंगे जो सेटिंग में, और यहाँ पर क्लिक करेंगे और नीचे आएंगे, देख सकते हैं इस तरह से मिल जाएगा सॉफ्टवेयर अपडेट। और आपको नहीं मिलता तो आप सिंपली ऊपर सर्च भी कर सकते हैं सॉफ्टवेयर अपडेट। हम इसे सर्च भी करके आपको दिखाते हैं, सिंपली आप ऊपर सर्च करके भी ढूंढ सकते हैं, देख सकते हैं सॉफ्टवेयर अपडेट। सिंपली आप ऊपर देख सकते हैं सॉफ्टवेयर अपडेट। और अगर आपको जैसे मैं बताया सेटिंग भी डायरेक्ट आप जा सकते हैं सॉफ्टवेयर अपडेट में, और अगर आपको सेटिंग नहीं मिली तो आप सर्च भी कर सकते हैं। सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको दिखाई देगा अगर आपके मोबाइल में अपडेट आया होगा। और जैसे देखते हैं ऑटो डाउनलोड ओवर वाईफाई, यानी कि आप अगर इसको ऑन कर देंगे, जब भी कभी भी आपके मोबाइल में कोई अपडेट आएगा तो ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। लेकिन इससे लिए आपको क्या करना होगा, चार्जिंग भी फुल करना होती है और अच्छा खासा नेट भी चाहिए होता है। लेकिन आप अगर वाईफाई का यूज़ करते हैं या फिर एक्स्ट्रा या फिर आपके पास अनलिमिटेड नेट है तो आप इसको ऑन कर सकते हैं, खुद ही ऑटोमेटिक कोई आपके जाए मोबाइल में सॉफ्टवेयर आएगा, अपडेट हो जाएगा। और सिंपली आप जैसे चेक कर सकते हैं, यहाँ पर क्लिक करेंगे, जैसे देख सकते हैं चेकिंग फॉर अपडेट। अगर आपके मोबाइल में कोई अपडेट आया होगा तो यहाँ पर सिंपली आपको दिखाई देगा और अपडेट मांग रहा होगा। तो सिंपली आपको किसी ने बताया अभी मेरे मोबाइल में कोई अपडेट नहीं आया, ये देख सकते हैं काफ़ी पुराना मोबाइल है तो यहाँ पास दिखाई देगा कब आपका अपडेट आया था, और सिंपली यहाँ पास आपका अपडेट दिखाई देगा। इस तरीके से आपके मोबाइल में अपडेट का आएगा। तो सिंपली आपको जैसे बताया बैटरी अच्छी खासी रखनी होगी और डाटा भी चाहिए होगा। सिंपली आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे और आपका मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा। तो अगर कोई नॉर्मली इसकी वजह से दिक्कत आ रही होगी तो ठीक हो जाएगी। तो इस प्रकार आप सॉफ्टवेयर अपडेट कर सकते हैं मोबाइल का और चेक कर सकते हैं कि आपके मोबाइल में आया है कि नहीं आया। सिंपली आपको सेटिंग में जाना होगा, मोबाइल ओपन करेंगे और सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग ओपन करने के बाद आप ऊपर ऐप के नाम सर्च भी कर सकते हैं या फिर जनरल मैनेजर में आपको मिल जाएगा, यानी आपको ऐप में जाना होगा। यहाँ आपके सारे ऐप्स हों, जैसे देख सकते हैं मोबाइल में ऐप्स आ गया। आप ऊपर सिंपली सर्च भी कर सकते हैं, देख सकते हैं इस तरीके से आपको खुल जाएगी। इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद अब आपको किसी ने बताया यहाँ पास आएंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे और अगर आप कॉल पे कोई दिक्कत आ रही है आपके मोबाइल में तो आप फ़ोन को
देख सकते हैं फ़ोन में अगर कोई दिक्कत आ रही है कॉल करते वक्त, आवाज़ नहीं आ रही है, तो आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे स्टोरेज, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन खुल जाएंगे, इसे देख सकते हैं क्लियर डाटा और क्लियर एच। यानी कि क्लियर डाटा अगर आप करेंगे तो इससे आपको मोबाइल में जो कॉल हिस्ट्री वो पूरी तरीके से चली जाएगी और क्लियर एच करने से नहीं होगी। तो पहले का आप क्लियर एच करके देख लें, अगर आवाज़ नहीं आ रही तो क्लियर डाटा करके देख लें। जैसे मैंने बताया आपको जो कॉल हिस्ट्री है वो पूरी तरीके से डिलीट हो जाएगी। सिंपली इस पर क्लिक करेंगे तो इससे सिर्फ क्लियर होगा, लेकिन आपका डाटा नहीं जाएगा, यानी कि आपकी कॉल हिस्ट्री नहीं जाएगी। लेकिन आप जब इस पर क्लिक करेंगे देख सकते हैं क्लियर डाटा, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे दे सकते हैं अप्लाई दिस डाटा विल डिलीट परमानेंटली दिस क्वालिटी अकाउंट डाटा। यानी कि आपको जो जैसे मैंने बताया फाइल वगैरह जो नंबर हिस्ट्री होती है आपके, कॉल जो आ किस वक्त आई किस वक्त गई वो हिस्ट्री आपको डिलीट आएगी, नंबर आपके डिलीट नहीं होंगे। सिर्फ जो आपको क्लियर जो आपके मोबाइल हिस्ट्री है वो क्लियर होगी। सिंपली इससे कर लेंगे क्लियर डाटा। अगर आपके मोबाइल में कॉल प्रॉब्लम में आवाज़ की आ रही है, अगर आप कॉल आती है और आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही तो सिंपली क्लियर डाटा क्लियर एच कर लेंगे। मैं दोनों तरीके बता दी कि दोनों करने से क्या नुकसान और क्या फ़ायदा होंगे। ठीक है, सिंपली नीचे आएंगे और अगर आपके मोबाइल में कॉल वीडियो प्ले करते वक्त जिस चीज़ में ये यूट्यूब पे आवाज़ नहीं आ रही है या फिर आइंस प्ले यूज़ करते हैं, कोई भी आप प्लेयर यूज़ करते हैं वीडियो प्ले करने के लिए, उसमें दिक्कत आ रही तो सिंपली इसने बताया आपको इसमें भी क्लियर डाटा और क्लियर एच कर सकते हैं। अगर कोई ऐप में आपकी दिक्कत आ रही होगी तो ये क्लियर हो जाएगी। इसने बताया इस प्रकार आप कर सकते हैं। अब आते हैं एक सिंपल सेटिंग पे, जैसे कि आप देख सकते हैं यूट्यूब ओपन करेंगे। कई बार क्या होता है हमारा साउंड क्लीनर एक म्यूज़िक होती है जो यूट्यूब पे आती है, सिंपली आप उसको प्ले करके भी अपने मोबाइल में डस्ट वगैरह वो निकाल सकते हैं। सिंपली इसके लिए यूट्यूब से ओपन करेंगे और यहाँ लिखना हो साउंड क्लीनर म्यूज़िक या साउंड क्लीनर भी आप लिख सकते हैं। इससे भी सिंपली आपके मोबाइल में यूट्यूब ओपन होगा और आपके मोबाइल में जैसे मैंने बताया साउंड क्लीनर या साउंड क्लीनर म्यूज़िक या साउंड आप कुछ भी लिख के सर्च कर सकते हैं। सिंपली आपके मोबाइल में खुल जाएगा। इसे हमारा यूट्यूब ओपन नहीं हो रहा है। सिंपली जैसे मैंने बताया इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग में, सेटिंग क्लिक करेंगे और यहाँ पर सर्च करेंगे मीडिया, इसे हम सर्च कर लेते हैं। अब यहाँ पर आपको दे सकते हैं मीडिया वॉल्यूम लिमिट और यहाँ पर देखते हैं यूज़ वॉल्यूम के लिए मीडिया और मोड ऑल साउंड और यहाँ पर दे सकते हैं और यहाँ पर देखते हैं सब चेक कर सकते हैं आप। लेकिन सिंपली हम सबसे पहले आते हैं जो इम्पोर्टेंट है मीडिया वॉल्यूम लिमिट, इस पर क्लिक करेंगे। ये चीज़ जरूर चेक कर लें कि आपके मोबाइल में मीडिया जैसे कस्टम वॉल्यूम लिमिट आपके मोबाइल में कोई वॉल्यूम लिमिट ना लगी हो। अगर आपके मोबाइल में कोई लो होगी तो इससे आवाज़ नहीं आएगी। इसको जरूर चेक कर लें कि आपके मोबाइल में फुल हो, क्योंकि क्या होता है अक्सर कोई आदमी इस चीज़ पर ध्यान नहीं देता है कि उसकी लिमिट लो हो गई है, कोई अक्सर आदमी करता है लेकिन ये सेटिंग हो जाती है। तो जरूर चेक कर लें कि आपकी वॉल्यूम लिमिट ना लगी हो। इससे भी आपके मोबाइल की वॉल्यूम कम हो सकती है या फिर बिल्कुल भी जा सकती है। तो एक बार जरूर चेक कर लें कि आपकी वॉल्यूम लिमिट तो नहीं लगी है। लिमिट लगी होने से क्या होता है आवाज़ कम भी निकलती है और प्लस आप जो है आवाज़ बिल्कुल अगर लो हो गई है तो इससे आवाज़ आपके मोबाइल की जा भी सकती है। तो ये चीज़ जरूर चेक कर लें। जैसे मैंने बताया आप सर्च भी कर सकते हैं वॉल्यूम लिमिट और आपको सिंपली मिल जाएगा। आप इसको चेक कर लें कि आपका ये लो पे ना हो, इसको फुल कर लें। और पहले से कंपनी जो है मीडियम सर्च पे लगा के देती है। अगर आप पावर बढ़ाना भी चाहते हैं अपने साउंड का तो इसको फुल कर सकते हैं, तो इससे आपके मोबाइल की आवाज़ भी बढ़ जाएगी। तो जैसे मैंने बताया अगर आपके मोबाइल में ये ऑन है तो इसे ऑफ भी कर सकते हैं और उसको ऑन करके बढ़ा भी सकते हैं, आवाज़ को अपनी सकते हैं कस्टमाइज कर सकते हैं अपनी वॉल्यूम को। तो ये जरूर चेक कर लें कि आपके मोबाइल में वॉल्यूम लिमिट ना लगी हो। और जैसे मैंने बताया एक सेटिंग नीचे और स्क्रॉल करेंगे, यहाँ देखते हैं मूड ऑल साउंड। अगर आपको मोबाइल ये लगा तो जैसे आप इसका नाम दे सकते हैं मूड ऑल साउंड, जैसे आप दे सकते हैं मूड ऑल साउंड, यानी कि आपके मोबाइल में जितनी भी आवाज़ें हैं सब म्यूट हो जाएंगी। तो इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ देख लेंगे आप कि आपका जो है ये चीज़ ऑन ना हो। सिंपली आप देख सकते हैं इस पर क्लिक करेंगे और ये चीज़ अगर ऑन होगी तो इससे भी क्या होगा आपके मोबाइल में सब चीज़ की वीडियो सब कोई भी साउंड आपके मोबाइल में बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करेगा। तो और आप सोचेंगे आपका मोबाइल ख़राब हो गया, लेकिन ऐसा नहीं है। आपके मोबाइल में अगर ये सेटिंग ऑन है तो इससे कोई भी चीज़ की आवाज़ आपके मोबाइल में नहीं आएगी, ना कॉल की आएगी, ना म्यूज़िक प्ले करेंगे या यूट्यूब पे वीडियो देखेंगे, कोई भी आवाज़ आपके मोबाइल में नहीं आएगी। तो जरूर ये चीज़ चेक कर लें। और कोई आपको ऊपर ये आइकन भी नहीं दिखाई देगा कि ये चीज़ आप सेटिंग आपके मोबाइल में ऑन है। तो जरूर चेक कर लें
कि आपके मोबाइल में ये चीज़ ना लगी हो, म्यूट ऑल साउंड। जैसे देखते हैं टर्न ऑफ द ऑल साउंड दिस फोन एंड कॉलिंग अलर्ट एंड मीडिया, यानी कि कॉल वगैरह आएगी वो भी आवाज़ नहीं आएगी और मीडिया की आपके मोबाइल में भी आवाज़ नहीं आएगी। तो ये चीज़ अगर आपके मोबाइल में ऑन होगी तो इससे बिल्कुल भी आपके मोबाइल में किसी भी चीज़ की आवाज़ नहीं आएगी। बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है, तो इसको जरूर चेक कर लें कि आपके मोबाइल में ऑन ना हो। इस ऑन है तो इसे ऑफ कर लें सिंपली। और यहाँ पर देखते हैं मीडिया स्टोरेज पे जाएंगे और जैसे देख सकते हैं इसको भी अगर आपके मोबाइल में डाटा भी, यहाँ आप देखते हैं स्टोरेज पे जाएंगे और यहाँ पर देखते हैं क्लियर डाटा या क्लियर एच आप कर लेंगे, तो इससे भी आपके मोबाइल में अगर कोई एरर होगा तो ठीक हो जाएगा। सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ क्लिक कर देंगे और पे कर देंगे। जब ये चीज़ याद करेंगे क्लियर डाटा तो क्लियर एच ऑटोमेटिक हो जाएगा। ये देख सकते हैं, तो ये सेटिंग आप कर लेंगे तो इससे भी आपके मोबाइल की आवाज़ इंप्रूव होगी। अब बात करते हैं सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग के बारे में। अगर आप जितनी अब तक मैंने सेटिंग बताई कोई भी सेटिंग आपके मोबाइल में काम नहीं करती, लास्ट सेटिंग से इंपॉर्टेंट है जो मैं बताने वाला हूँ। इसको आपने कर लिया, अगर आपके मोबाइल में कोई नॉर्मल सेटिंग की प्रॉब्लम होगी या फिर कोई भी आपके मोबाइल में प्रॉब्लम होगी जो नॉर्मली मोबाइल की होगी वो सही हो जाएगी। सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद अब आपको सिंपली क्या करना है, सर्च करना होगा रीसेट सेटिंग। जैसे ये सर्च कर लेंगे रीसेट सेटिंग, जब आप रीसेट सेटिंग जैसे दे सकते हैं सर्च करेंगे तो सबसे ऊपर ही आपको मिल जाएगा। सिंपली इस पर आप क्लिक करेंगे, बहुत से ऑप्शन खुल गए हैं। रीसेट सेटिंग, रीसेट नेटवर्क सेटिंग। अगर आपको नेटवर्क की प्रॉब्लम आती है तो रीसेट नेटवर्क सेटिंग भी आप एक बार कर सकते हैं, इससे आपकी नेटवर्क प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। और यहाँ पर आप देखते हैं रीसेट सेटिंग या डाटा फैक्ट्री रीसेट या ऑटो रिस्टार्ट, तो आपको कुछ नहीं करना और फैक्ट्री डाटा रीसेट तो बिल्कुल नहीं करना। इससे करने से क्या होगा, जो आपको में डाटा पूरी तरीके से चला जाएगा और मोबाइल आपका पूरा तरीके से न्यू जैसे लाए थे वैसा हो जाएगा, लेकिन आपको ये नहीं करना। सिंपली हम आएंगे रीसेट सेटिंग पे, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ आप देखते हैं रीसेट सेटिंग, इस पर क्लिक करेंगे। आपको मोबाइल का जो कोड है वो डालना होगा। कोड डालने के बाद आपको यहाँ पर सिस्टम खुल जाएगा रीसेट, इस पर क्लिक करना होगा आपको। अगर आपको यहाँ नहीं मिलती तो और मैं बता रहे हैं आपको कहाँ से मिल सकता है। सर्च करने पर आपको नहीं मिल रहा है, अगर आपको सर्च करने पे नहीं मिल रहा तो आप सिंपली नीचे स्क्रॉल करेंगे, सर्च करने से मिल जाएगा। लेकिन अक्सर क्या होता है सर्च करने से नहीं मिलता, तो आप सिंपली जैसे रहता है नीचे स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद जनरल मैनेजमेंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं रीसेट सेटिंग। और दूसरा तरीका जैसे मैं बताऊंगा आप सर्च करके भी ढूंढ सकते हैं। सिंपली इसके लिए क्या करना होगा जैसे हमने बताया, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर देख सकते हैं सब सेटिंग जैसे मैंने बताया खुल चुकी है, लेकिन हमें रीसेट सेटिंग करना है। सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देख सकते हैं सिक्योरिटी, जो चीज़ का लॉस होगा ये मैं याद रखिए। सेटिंग रीसेट करने से कुछ चीज़ें आपकी जा सकती हैं, जैसे सिक्योरिटी सेटिंग, लैंग्वेज और अकाउंट, पर्सनल डाटा सेटिंग एंड फॉर डाउनलोड ऐप, यानी कि कोई आप खास चीज़ नहीं आएगी। मोबाइल आपका जो फैक्ट्री डाटा रीसेट है उस तरीके से नहीं होगा। सिंपली जैसे कोई आपने वाईफाई कनेक्ट कर रखा है उसका चीज़ चली आएगी, और लैंग्वेज जैसे कि आपने कोई अपने हिसाब से सेटिंग सेट कर रखी है वो चीज़ चली आएगी, और पूरी तरीके जो पर्सनल डाटा जो एरर आता है वो जो है क्लियर हो जाएगा। लेकिन कोई चीज़ आपको लॉस नहीं होगा, यानी कि फ़ोटो वीडियो वगैरह जो आपके मोबाइल में जैसे हैं वैसे ही रहेंगे। इससे आपकी सेटिंग रिस्टार्ट होगी, क्योंकि अक्सर ये मेरे मोबाइल में दिक्कत आ जाती है। जैसे मैंने बताया सेटिंग में रिसेट करूँगा तो इससे मेरे मोबाइल की आवाज़ आ जाती है। खासतौर मेरे पास मोबाइल सैमसंग का है तो अक्सर मोबाइल में दिक्कत आती रहती है, और मैं सेटिंग रीसेट करता हूँ तो आ जाती है। मैं इससे पहले क्या हुआ था, एक बार मेरे मोबाइल की आवाज़ चली गई तो मैंने सोचा कि मेरा स्पीकर ख़राब हो गया है, लेकिन मैंने एक बार मोबाइल सेटिंग रीसेट करके देखा तो मेरी मोबाइल की आवाज़ आ गई। लेकिन अक्सर लोगों को नहीं पता होता, वो मोबाइल जो है रिपेयर शॉप ले आते हैं और वहाँ पैसे वेस्ट करते हैं। तो सिंपली आप एक बार सेटिंग रीसेट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको मोबाइल का स्पीकर ही ख़राब हो गया है तो फिर आपको रिपेयर करानी पड़ेगी, शॉप पे जाना ही पड़ेगा। लेकिन आपको मोबाइल सेटिंग या कोई ऐप ऐसा होता है जो इंस्टॉल कर लेते हैं, या फिर कोई सेटिंग अपडेट कर देते हैं, या फिर मोबाइल अपडेट करते हैं, या कोई गेम वगैरह इंस्टॉल कर लेते हैं, इससे भगा जाता है और इससे भी आपके मोबाइल की आवाज़ चली जाती है। तो सिंपली क्या कर सकते हैं, जैसे मैंने बताया सेटिंग रीसेट करना होगा। इसके लिए क्या करना होगा, रीसेट पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर अपना पासवर्ड डालना होगा। पैटर्न जो आपका लॉक है तो पैटर्न लॉक डालना होगा, और सिंपली आप देखते हैं रीसेट, उस पर क्लिक करेंगे। सिंपली आपका मोबाइल ऑफ होके ऑन होगा, और आप मोबाइल में कोई अगर एरर वगैरह आ गया हो तो आपका सही हो जाएगा। सिंपली आपका मोबाइल
ऑफ होके ऑन होगा। सिंपली आप देखते हैं मेरा मोबाइल ऑन हो चुका है। देखते हैं, ओपन करेंगे तो हमारा कुछ भी गया नहीं है, जो चीज़ है उतनी रहेगी, बस हमारी सेटिंग रिसेट हुई है। इससे चाहे आपको मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि सारी शुरू की अगर सारी सेटिंग काम नहीं करती तो लास्ट की 100% ये सेटिंग काम करेगी। अगर आपको मोबाइल में कोई एरर आ गया मोबाइल में, आपको रिपेयर शॉप पे जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको मोबाइल में कोई भी सेटिंग वर्क करती है तो आप कमेंट करके जरूर बताएं कि कौन सी सेटिंग आपके मोबाइल में वर्क की। और सबसे ज़रूरी बात है कि आपने मोबाइल का मॉडल जरूर बताएं, ताकि यह अगली वीडियो उसी टॉपिक बनेगी, कौन सी कंपनी में या किस कंपनी का मोबाइल यूज़ कर रहे हैं और किस में प्रॉब्लम आपके मोबाइल में आ रही है। तो कमेंट करके जरूर बताएं कि आप मोबाइल कौन सा यूज़ कर रहे हैं, किस मोबाइल में ये प्रॉब्लम आ रही है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।